क्या नाम है आपका? काजल है। कहाँ से आते हैं आप? इधर से। इधर कुशल मंगल में आप आए तभी आपको क्या प्रॉब्लम था? हेड की क्या प्रॉब्लम था मेरे को। ओके, मतलब हिचकी आपको कितने टाइम से आती थी? 2 ईयर से। 2 साल से हिचकी आपकी चली आ रही थी। हाँ। फिर दवाई वगैरह कुछ किया था एलोपैथी का? हाँ, कहीं से भी जो बोला वहाँ से भी दवा ली। अच्छा। कोई भी डॉक्टर से जो आप कहेंगे कि यहाँ से लो तो वहाँ से ली, जो बोलते थे वहाँ से दवा ट्राई किया पर फर्क नहीं था मेरे को। अच्छा। बाद में यहाँ का एड्रेस मिला तो यहाँ अच्छा। से दवा ली तो मुझे तभी 10 दिन में ही फर्क बहुत ज़्यादा था। बढ़िया। तो हिचकी के लिए स्पेसिफिकली कोई दवाई दी थी या फिर आपको हिचकी ऐसे ही इधर कुछ करके ख़त्म किया था? ना, यहाँ से भी एक वो दिया था, मुद्रा दिया था और उन्होंने मुझे दवाई भी दी थी। ठीक है, तो दोनों से अच्छा हो गया। हाँ। अभी हिचकी आती है? नहीं। नहीं आती है। नहीं। अच्छा, दूसरा कोई प्रॉब्लम था? दूसरा कोई प्रॉब्लम नहीं था। दूसरा कोई भी प्रॉब्लम हाँ। नहीं था, अभी ठीक है? हाँ। कोई भी इश्यू नहीं है? ना कोई भी। साथ साथ में परहेज निभाई थी? हाँ, सब कुछ निभाया। भोजन प्रणाली दी थी ना, हाँ, जो दी फॉलो थी करनी मुझे। थी वो करी थी अच्छे से? हाँ, की थी मैंने। तभी जाके बेनिफिट हुआ? हाँ। कितना टाइम हो गया ये ख़त्म हुए? 3 महीने। ठीक है, धन्यवाद।